पल्लवी से बहुत प्यार करता हूँ। उसे लगता है उसे लव एट फर्स्ट साइट हुआ था। मेरा भी कुछ वैसा ही है। जब से उसे पहली बार उस बस स्टॉप पे देखा है, उस दिन से आज तक उसी का ख्याल है। आज मैं जो जॉब कर रहा हूँ वो भी सिर्फ उसी के लिए है। तनख्वाह में से खर्चे काटकर 6,000 बचेंगे, वो मैं उसी को दे दूंगा, फिर वो जैसे चाहे खर्च कर सकती। अगर पल्लवी मेरी ना हुई तो मैं शादी ही नहीं करूंगा। छोटी मालकिन, इतना ही कहना था, आगे आपकी मर्जी। करने लगी होशियारियां।